तो भैया जो लोग बोलते हैं हमसे कि तुम्हारी वीडियो वायरल होने वाली नहीं है, फालतू में मेहनत करने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर की रोटी सब्जी बनाओ। अच्छा, तो हम घर की रोटी सब्जी बनाने के बाद ही वीडियो बनाते हैं। और किसको वायरल करानी है? किसको वायरल करानी है? हम जैसों की वीडियो वायरल ना होती, हम जैसों की वीडियो बस स्क्रॉल होती है। ठीक है, समझ तो गया। हम बनाते हैं अपने मौज मस्ती, अपना मूड ठीक करने के लिए, क्योंकि घर का चौका वासन करते करते ना दिमाग बिल्कुल